मारे तो समझ नहीं आ रहा कि ये सरकार किसे किसे कानून बनावा है। जो ड्राइवर गैल गलत करे हैं उनने मारे हैं, उनते तो कोई कुछ कहना को नहीं और सारा खोट ड्राइवर का ही बतावा है। बाकी सरकार ते एक गुजारिश है कि इसे कानून बनाते बढ़िया सड़कों पे कैमरे लगवा दो। क्या गलती हुई है उनते इसी उनकी एक गलती तो बता दो। 7 लाख जुर्माना 10 साल ले जेल, ड्राइवर पे थोड़ा बहुत तो रहम खा लियो। और किसाना पे कदे कदे खिलाड़ियां पे कदे आर्मी पे कदे ड्राइवरा पे इसे